हाय एवरीवन, वेलकम टू स्टडी चैनल। आज का मेन टॉपिक है सवाला तेजा सिंह टेम्पल। ओके, तो ये जो है आर्ट एंड कल्चर को रिलेटेड करता है एंड हिस्ट्री का भी ये कवर अप करता है। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बेसिकली इसका कॉन्टेक्स्ट ये है 1000 old सवाला तेजा सिंह ओके टेम्पल लोकेटेड इन सियालकोट सियालकोट सिटी ऑफ द पाकिस्तान। ओके, ये क्या है, कहाँ पे ना, पाकिस्तान में सियालकोट एक जगह है तो वहाँ पे। ओके, व्हिच वाज सील्ड फॉर लास्ट 72 years। ठीक है, 72 years से इसको बंद किया था। हैज बीन रीओपन फॉर डिवोटीज फॉर द फर्स्ट टाइम सिंस द पार्टीशंस। जब से पार्टीशन हुआ तब से ये बंद था, तो अभी क्या है, इसको रीओपन कर रहा है। ठीक है, सवाला तेजा सिंह टेम्पल इज एन एंशिएंट हिंदू टेम्पल व्हिच वाज बिल्ट बाय सरदार तेजा सिंह। ओके, इट इज डेडिकेटेड टू द हिंदू डेटी शिव। ओके, ये शिव का जो मंदिर है, ये शिव का है। ठीक है, शिव का डेटी का मंदिर है, हिंदू का है। तो पाकिस्तान ने उसको क्या है ना, बैन करके रखा था, बंद करके रखा था। ठीक है, तो बेसिकली अभी क्या है, उसको फर्स्ट टाइम में जब से पार्टीशन नहीं हुआ है तब से अभी तक खुला नहीं था। अभी इसको खोलने का ऑर्डर दिया है। बस इतना ही है। थैंक यू।